मुझे बहुत खांसी हो रही है, अब दवाई लानी ही पड़ेगी। दादू नमस्ते। नमस्ते बेटा, नमस्ते। खाओ पूरे सस्ते। बेटा मुझे खांसी हो रही है, मैं पूरी नहीं खा सकता। हाँ? दादू जी मुझे खिला दो, मुझे नहीं हो रही खांसी। जाओ बेटा, स्टॉल से खा लो, मैं पैसे दे दूंगा। थैंक यू दादू। ओम नम नम नम, ओम नम नम नम, ओम नम नम। पेट भर गया, अब चलता हूँ घर। चलो दादू घर चलो, मेरे साथ खाना खाएंगे। ठीक है बेटा, चलते हैं।